Hi guys, welcome back to my channel. So in today's video I am going to create this makeup look right here. So in this makeup look there are 6 colors been used and we have a very beautiful eyeshadow palette which is going to help us create this look. So for today's video I am going to use this Makeup Revolution Words palette. So this palette has lot of colors in it which are very good. So this has around 5 glitter shades in this palette and rest of all are normal eyeshadow shades. So and also the good thing about this palette is that it has a mirror, so you don't need to buy an extra mirror. So yes, today I'm going to use this palette and a few good makeup brushes to create this look. So yeah, don't skip the video, watch the video till the end. Don't forget to subscribe to my channel. So today's look is actually inspired by Pinterest. I was just scrolling down and I found this photo on Pinterest and I was like, I have to try this eye look. So yes, the look of today is inspired from this photo. So let's see if I can create the same or at least similar to this photo. So yeah, let's get started. So first I will start off with my rose mist. Rose has properties of refreshing and stuff, so I like to use it. ये मैंने अभी अभी included किया है in my skincare routine. इसके पहले मैं नहीं use करती थी, but while doing makeup I specially included because makeup उसके बाद ज़्यादा अच्छे से flawless दिखता है and it is also good for the skin, so it's a great product. Now I will allow this to like sink in for few seconds and then I am going to use the Body Shop's Vitamin E Moisturizer. I have also shown this moisturizer in Myntra haul skincare video, so you can check that out. I will share the link in the description box below. So yes, I'll just take a tiny pinch of it, a little goes a long way. बस थोड़ा सा मेरे फेस पे काफी हो जाता है. एंड उसके बाद आई एम ऑल्सो गोइंग टू यूज प्राइमर. सो आई डोंट यूज सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर बिकॉज मेरी बहुत ज्यादा ड्राई स्किन है. सो मैं सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर ज्यादा नहीं यूज करती हूँ. ऑल्दो आई हैव इट फ्रॉम नायका, बट आई यूज प्राइमराइजर विच इज मिक्सचर ऑफ प्राइमर एंड अ मॉइस्चराइजर दैट इज वर्किंग गुड फॉर माई स्किन बेसिकली. सो मैं ज्यादातर तो वही यूज करती हूँ. सो दिस प्राइमराइजर इज फ्रॉम फेसेस. इसमें थोड़ा सा हाइलाइटिंग जैसा भी कुछ टेक्सचर है तो वो स्किन को थोड़ा ग्लोई भी बना देता है, थोड़ा सा डूई मेकअप टाइप का इफेक्ट आ जाता है. आई दिस ऑल्सो आई टेक अ वेरी लिटिल पिंच ऑफ इट एंड दिस वर्क्स ओनली ऑन द होल फेस. So today I will start with my eyes because इसमें 6 colors use किए गए हैं and हो सकता है fallout हो and you know बाद में clean करना possible ना हो पाए शायद, तो इसलिए मैं पहले आँखों पे ही concealer लगाऊंगी. So for that I'm going to use faces concealer. अब मैं concealer को अपनी आँखों के ऊपर लगा लूंगी. मैं थोड़ा अच्छे से ही लगा रही हूँ क्योंकि मुझे जो भी blackness है वो पूरी अच्छे से cover करनी है. And फिर अब मैं ले रही हूँ pack का 272 concealer brush and इसी से मैं अपने पूरे concealer को blend कर लूंगी because ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ब्रश है एंड काफ़ी अच्छा ब्लेंडिंग देता है, तो मैं यही ब्रश यूज़ करती हूँ. तो अब मैं कवर करने के लिए यूज़ करूँगी ये वाला शेड. ये शेड फेसेस के पैलेट से है, सिर्फ ये एक शेड के लिए मैंने फेसेस का पैलेट यूज़ किया है. अदरवाइज हम मेकअप रेवोल्यूशन का ही पैलेट यूज़ करने वाले हैं इस पूरे मेकअप लुक को क्रिएट करने के लिए. पहले मैं स्टार्ट करूँगी ये येल्लो कलर से एंड फिर उसके लिए मैं यूज़ करूँगी पैक का ब्रश पैक 82 एंड अपने आँखों के कॉर्नर्स पे ये येलो कलर लगा दूंगी. उसके बाद मैं लूँगी ऑरेंज कलर फ्रॉम दिस पैलेट इटसेल्फ एंड मैं उसके बीच में लगा दूंगी लाइक आफ्टर येलो एंड आई विल ब्लेंड इट प्रॉपरली ताकि वो ऐसा ना लगे कि दो पैच है, वो एक ट्रांजिशन हो रहा है ऐसा ही लगे. So this was the orange color that I used and now I'm going to use this pink color to create the outer part of the eye. So इसके लिए मैं रेने का ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ कर रही हूँ बिकॉज वो बाहर साइड पर लगा के उसको थोड़ा सा स्मज आउट भी करना है. सो बिग ब्रश विल हेल्प मी डू दैट. सो मैं एक अच्छे क्वान्टिटी में लूँगी कलर को एंड मैं बाहर की तरफ उसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर दूँ. सो पिंक कलर को स्मज करने के लिए मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम लग रहा था, मैंने थोड़ा सा और कलर भी लिया क्योंकि बाहर की तरफ बिल्कुल कलर ही नहीं था, बट इवेंचुअली वो अच्छे से स्मज आउट हो गया. आप देख सकते हो वो अच्छा भी लग रहा है अब. एंड अब ऊपर का जो पार्ट है वो भी एक इवन लगना चाहिए ऐसे. अभी पैचेस लग रहे थे तो उसको भी मैं स्लोली स्लोली मिक्स कर दूंगी.
सो अब मैं धीरे धीरे येलो से स्टार्ट कर रही हूँ एंड ऑरेंज एंड पिंक की तरफ जा रही हूँ। मैं बहुत ज़्यादा स्लो जा रही हूँ बिकॉज अगर मैंने थोड़ा भी फास्ट जाने का कोशिश किया और अगर कलर थोड़ा भी पिंक येलो पे लग गया या वैसे कुछ मिक्स हो गया तो पूरा हमारा जो आई शेडो का लुक है वो ख़राब हो सकता है। कीप क्लीनिंग योर ब्रश वाइल ट्रांजिशनिंग योर कलर्स वरना वो पूरा मिक्स होकर एक ही कलर दिखेगा ना, आपकी पूरी मेहनत पानी में जा सकती है। अब हम स्टार्ट करेंगे हमारा अंडर आई मेकअप एंड इसीलिए मैं फेसेस का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ एंड मैं अगेन उसको स्मज आउट कर दूंगी या फिर ब्लेंड कर दूंगी मेरे पैक के कंसीलर ब्रश से। एंड ये कंसीलर को बेक करने से पहले ही मैं और एक कंसीलर यूज़ करती हूँ, वो है मेबलिन का एज रिवाइंड कंसीलर जो एक शेड लाइटर है मेरे नॉर्मल वाले कंसीलर से। सो ये मुझे हाईलाइटिंग में हेल्प करता है, सो इसको भी मैं ब्लेंड कर लूँगी एंड फिर इसके बाद मैं यूज़ करूँगी मेरा शुगर का ट्रांसल्यूसेंट पाउडर to bake my eyes. I have dusted off the excess powder on my face and नीचे के एरिया में मतलब नीचे के जो लोअर अपनी आईज हैं वहाँ पे तीन कलर्स यूज़ किए गए। सो द फर्स्ट इज येल्लो, तो मैं वही येल्लो कलर लेके अपर कॉर्नर एंड आँख के नीचे के कॉर्नर को कनेक्ट कर रही हूँ एंड अपने दोनों आईज पे ये कलर अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। Here I am taking twin light color from the palette and यहाँ पर मैं use कर रही हूँ एक angled brush क्योंकि हमें color बहुत नीचे तक नहीं लगाना है, एक पतली सी crisp अच्छी line चाहिए तो ये brush काफ़ी help कर रहा है उस चीज़ में, तो मैं अच्छे से इस color को भी blend कर लूँगी अपनी दोनों आँखों में। Now I am taking this blue color named Makey C from the palette and मैं अपने आँखों के end की तरफ इसको लगा दूँगी। मुझे इसे water line पे भी लगाना है but वो मुझे थोड़ा tough हो रहा था क्योंकि आँखों से पानी आ रहा था, तो अभी मैं फ़िलहाल इसको बाहर की तरफ ही पहले अच्छे से blend कर रही हूँ। एंड अभी मैं वही सेम एंगल ब्रश लेके मेरे वाटर लाइन पे आई शेडो कलर अप्लाई कर रही हूँ बिकॉज फ़ोटो में भी वही था, जो कलर्स हमने लोअर आई पे अप्लाई किए थे वही हमें एज अ काजल भी यूज़ करना है। तो स्टार्टिंग में तो थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी बट आप अभी देख सकते हो कि अभी ये वाटर लाइन पे ब्लू कलर अच्छे से लग गया है, तो ऐसे ही मैं दूसरा दो शेड्स भी लगाने का कोशिश करूँगी। So here I am using pack 82 brush to blend the lower eyeshadow properly ताकि वो even out लगे and बहुत अच्छे से दिखे। And अब मैं अपना face भी पूरा complete कर लूँगी and आपको मिलती हूँ with full makeup look. So here is the final view of today's makeup look. आप मुझे comment section में ज़रूर बताना कि ये उस photo से मिलता जुलता है या नहीं. And if you want me to make more such videos, don't forget to subscribe to my channel. And yes, बाकी skin के लिए मैंने new tones ही use किए because I wanted my makeup to highlight. इसलिए lipstick भी मैंने new tone में से ही use कर ली है यहाँ पे. And yes, I will see you guys in the next video. Until then, goodbye. Bye.